सो दोस्तों आप लोग कैसे होप आप लोग अच्छे होंगे। तो फिर हम लोग अभी आ चुके हैं ऊपर में, जो कि एयर HU है, यानी एयर हैंडिंग यूनिट, जो कि यही AC है यहाँ पे। तो हम लोग डिटेक्टर अपना खोज रहे हैं, क्योंकि हम लोग डिटेक्टर कहाँ पे है, जो कि आग लगने की शुरुआत में जो हम लोग जो डिटेक्टर लगाते हैं, आग लगने की शुरुआत में हम लोग को इन्फॉर्मेशन मिल जाता है कि हाँ यहाँ पे कोई घटना हो रही है। तो हम लोग को पता चल जाता है, तो हम लोग आ जाते हैं यहाँ देखने के लिए क्या क्या घटना होने वाला है, किस चीज़ से ये मेरा डिटेक्टर फायर होता है। यही है स्मोक डिटेक्टर, जो कि आग लगने की शुरुआत में ही इन्फॉर्मेशन मिल जाता है कि हाँ यहाँ पे घटना हो रहा है, जो कि शुरुआत है। तो हम लोग आते हैं, डिटेक्टर देखते हैं कि क्या यहाँ पे क्या घटना होने, मतलब कहीं आग लग जाता है तो